टीवी स्टार्स एंड सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज अक्सर अपनी हरकतों से सुर्खियों में रहते हैं. फैशन स्टेटमेंट्स, फाइट्स या फिर फेरी टेल रोमांसेस एंड वेडिंग्स. Fans love to hear all the latest updates from the lives of their favorite small screen celebs. So who were the small screen celebs making headlines today? Let's find out. शहनाज गिल का एटीट्यूड और पॉजिटिविटी वाकई सबके लिए एक मिसाल है. शहनाज गिल ने अपने सोशल मीडिया पेज पे एक नया वीडियो शेयर किया है जहां वो नेचुरल आउटडोर सराउंडिंग्स में एंजॉय कर रही हैं. शहनाज गिल वाटरफॉल के नीचे बैठी हैं, ग्रीनरी के बीच रिलैक्स करती हैं और अपने भाई के साथ ढेर सारा मस्ती मजाक भी करती हैं. शहनाज गिल ने वीडियो शेयर करते हुए कैप्शन लिखा, "Look deep into nature, then you will understand life better." We love that thought, शहनाज गिल. नेहा कक्कड़ अपने हस्बैंड रोहनप्रीत सिंह के साथ एयरपोर्ट पर स्पॉट हुई as the two made their way out of the city. नेहा कक्कड़ and रोहनप्रीत सिंह दोनों posed for the cameras, but trolls being trolls found something to say even with this harmless airport appearance. According to a section of trolls, नेहा कक्कड़ अपने हर public appearance में पहले से short दिख रही हैं, and many question why she seems to be getting smaller every time they see her. एक यूजर ने लिखा, "Day by day ये नेहा छोटी क्यों होती जा रही है?" एक और यूजर ने लिखा, "ये कौन है बाबा, इतना छोटा, कार्टून दिख रही है." तीसरे यूजर ने लिखा, "She is decreasing in height." उर्फी जावेद अपने अतरंगी वार्डरोब चॉइसेस की वजह से सुर्खियों में रहती हैं, but she is also trolled massively by netizens. While she is known to silence her critics, उर्फी जावेद अपने फैंस का सपोर्ट भी जरूर एक्नॉलेज करती हैं. The social media celebrity shared the video of a dog जिसके आउटफिट्स उन्हीं के अतरंगी out of the box objects से इंस्पायर्ड हैं. The doggy, who has its own social media account, is seen dressed in many उर्फी जावेद inspired items from leaves to home delivery packaging. उर्फी जावेद को अपना ये फरी फैन बहुत पसंद आया, and she shared the video of the stylish doggy on her social media page and captioned it cutest Urfi. Sonali Phogat का untimely demise अब एक murder case बन गया है. After the autopsy report showed blunt injuries and her family refused to believe कि वो natural causes से गुजर गईं, गोवा पुलिस ने सेक्शन 302 IPC के अंडर केस फाइल किया है. सोनाली फोगाट के भाई ने अपने स्टेटमेंट में कहा कि उनकी फैमिली ने पुलिस को आगे जांच करने की अनुमति दे दी है. He added, "We have been assured that a panel of doctors will look into the procedure and it will be videographed as well." Sonali Phogat's sister has also alleged a conspiracy and said कि सोनाली फोगाट को खाना खाने के बाद अनईजी लगने लगा. हम यही उम्मीद करते हैं कि सोनाली फोगाट की डिमाइस की सही तरह जांच हो और सच जल्द ही सबके सामने आए. दीपिका कक्कड़ अपनी सिस्टर इन लॉ सबा इब्राहिम की अपकमिंग शादी को लेकर बहुत एक्साइटेड है. शॉपिंग हैज बिगन फॉर सबा इब्राहिम्स विंटर वेडिंग एंड ननद भाभी की जोड़ी दुकानों के चक्कर लगा रही है एज दे चूज आउटफिट्स फॉर सबा इब्राहिम्स बिग डे. सोशल मीडिया पे शेयर हुए फोटोज में दीपिका कक्कड़ एक स्टोर में कलरफुल वेडिंग आउटफिट्स चूज कर रही हैं एंड द एक्टर कैप्शनड हर पोस्ट, "Can't stay calm. The shopping, the madness begins." at सबा का जहां.